हिकअप्स या हिचकी आना। डायाफ्राम एक अनपेयर्ड मसल है जो कि सांस लेने में काम आता है, डोम शेप। इसे हम अम्ब्रेला मसल भी कहते हैं। जब इस मसल में इनवोलेंट्री कॉन्ट्रैक्शंस स्टार्ट हो जाती हैं तो इसकी वजह से जो बाकी मसल्स हैं सांस लेने वाले, उनमें शेकिंग स्टार्ट हो जाती है, जिसकी वजह से अचानक ग्लॉटिस जो है वो बंद होता है, जिससे एक आवाज़ प्रोड्यूस होती है जिसे हम हिचकी या हिकअप्स कहते हैं। मेडिकल टर्म में हम हिकअप्स को सिंगल्टस बोलते हैं।